हाय फ्रेंड, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मौसम बदल चुका है। मौसम बदलने की वजह से हमारे शरीर में बहुत सी दिक्कतें आती है। उसमें से एक दिक्कत यहाँ पे गले में सूजन, टॉन्सिल, टॉन्सिलाइटिस, बहुत सी प्रॉब्लम होती है। हमें इन्फेक्शन, गले में हमारा बार बार गला खराब हो जाना, हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होना, खांसी आना, सर्दी होना, ये सब इन्फेक्शन गले की वजह से होते हैं। और इसमें बड़े बड़े टॉन्सिल भी हो जाते हैं, गले में इतने बड़े बड़े फोड़े भी हो जाते हैं। उसकी वजह से हमें बहुत सी टैबलेट वगैरह खानी पड़ती है, बहुत सी दवाइयाँ खानी पड़ती है और एंटीबायोटिक तक खानी पड़ती है। एंटीबायोटिक बहुत ही ख़राब होती है हमारी सेहत के लिए। उसे बिल्कुल भी हमें अवॉइड करना चाहिए। अगर छोटी मोटी प्रॉब्लम हो तो उसे हम घर में ही सॉल्व कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हम। इसके लिए मैं 100% वर्किंग रेमेडी लाई हूँ, जो आप घर पे ही यूज़ कर सकते हो। बहुत ही अच्छी रेमेडी है। यहाँ पे मैं आपको हल्दी का उपयोग बताऊँगी। 1 चम्मच हल्दी से आप कैसे बेनिफिट पा सकते हो आपके गले के लिए, और जो भी आपकी गले की प्रॉब्लम है 100% सॉल्व हो जाएगी। वो भी आपको हल्दी घर में कूट के लेनी है। बाज़ार की हल्दी आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है, उसमें भी बहुत सारे केमिकल पाए जाते हैं। इससे अच्छा आप हल्दी ला के घर में ही कूट सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होगी वो आपके लिए। यहाँ पे आपको क्या करना है, 1 चम्मच हल्दी आपको लेनी होगी। जो आपने घर में पीसी ही वो वाली हल्दी 1 चम्मच लेनी होगी आपको। और यहाँ पे एक आपको ग्लास यहाँ पे पानी लेना होगा। हल्दी 1 चम्मच और 1 गिलास यहाँ पे पानी, दोनों को आपको अच्छे से बॉईल करना होगा। जब तक आपको बॉईल करना है तब तक कि अच्छे से इसमें उबाल ना आ जाए। इसे दोनों अच्छी तरह से मिल जाएंगे। 5 से 7 मिनट तक आप बॉईल कर सकते हो। इसे बॉईल करने के बाद आपको छान लेना होगा अच्छे से। ये देखिए, यहाँ पे अच्छे से आपको छान लेना होगा। जो भी इसमें बचेगी ज़्यादा हल्दी उसे आपको नहीं लेना है। और इसमें आपको 10 बूंद तक नींबू का रस मिलाना है। अगर आपको सिट्रिक एलर्जी है तो यहाँ पे आप नींबू का रस अवॉइड भी कर सकते हो, क्योंकि सिट्रिक एलर्जी में लेमन वगैरह हम नहीं यूज़ करते हैं। ये हो गई आपकी यहाँ पे हल्दी वाली चाय। इसे आपको सिप सिप करके पीना है, और इसे आपको गरम गरम ही पीना है। बिल्कुल भी इसे ठंडा नहीं पीना है। इसे हम जैसे चाय पीते हैं वैसे ही हमें सिप सिप करके पीना है। इससे आपको एक बार के यूज़ से ही आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा, बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलेगा। इससे आपका गला खुलने लगेगा, आपको सांस लेने में थोड़ा यहाँ पे सहूलियत हो जाएगी, और आपका गला जो दर्द हो रहा था वो यहाँ पे दर्द होना भी बंद हो जाएगा। आप इसे दिन में 2 बार या आप दिन में 1 बार भी कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। लाती रहूँगी मैं ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए।